जय श्री राम। खांसी, कफ, गले में खराश हो तो 3 ग्राम तालिश आदि चूर्ण, 3 ग्राम अनार के सूखे छिलकों का चूर्ण, 3 ग्राम तालिश आदि चूर्ण को मिक्स करके 1 चम्मच शहद में मिक्स करके आप ले लें। इससे खांसी, कफ व गले में खराश हो तो इसमें जल्दी आराम मिलेगा। सुबह शाम 2 टाइम लें, 3 दिन तक लें। शुगर के मरीज़ नहीं लें।